मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम वजी है और आज का जो हमारा आज की जो हमारी वीडियो है ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इसमें आज हम थोड़ा सा बताएंगे कि किस तरीके से आप सैमसंग की जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स है उनको आप यूज़ कर सकते हैं। आज की जो वॉशिंग मशीन का हम थोड़ा सा आप लोगों को एक ओवरव्यू देंगे। ये सैमसंग की 4000 सीरीज़ जो वॉशिंग मशीन्स है, इसमें कोई 6 से 7 वॉशिंग मशीन्स हैं, उनमें भी यही सिस्टम होगा। उसमें आज जो हम आपके साथ शेयर करेंगे वो इसके जो मैनुअल फंक्शंस हैं, इसके जो ऑटोमेटिक फंक्शंस हैं, इसकी जो साइकिल्स हैं डिफरेंट। तो आज हम इन सब पे बात करेंगे कि आप मैनुअली, अगर आप लेट्स से आप मैनुअल जो फंक्शंस हैं अगर आप वो यूज़ करना चाहते हैं, आप सिर्फ वॉश का फंक्शन, रिंस का फंक्शन, स्पिन का फंक्शन, अगर ये सब आप यूज़ करना चाहते हैं अलग से, तो आप किस तरीके से उसको करेंगे। तो आज हमारा जो हमारी वीडियो है ये उस पर होगी। सिमिलरली जो 6 साइकिल्स हैं, फज़ी, क्विक, डेलिकेट, ब्लैंकेट, जीन्स, इको टपलीन, ये क्या हैं, उनको किस तरीके से आप यूज़ करेंगे आज, उसके बारे में भी थोड़ा सा हम आज इसमें आप लोगों को बताएंगे। इसमें सबसे पहले अगर हम देखें कि अगर किसी को फॉर एग्ज़ाम्पल यूज़ करना है वॉश का फ़ीचर, अगर आप वॉश ओनली पे जाएंगे तो किस तरीके से करेंगे, तो उसका बेसिकली प्रोसीजर ये होगा कि सबसे पहले आप पावर का बटन दबाएंगे, उसके बाद आप डायरेक्टली वॉश का बटन दबा देंगे और फिर आप स्टार्ट कर देंगे। तो ये बेसिकली ऑटोमेटिकली जो वॉशिंग साइकिल है वो एक्टिवेट हो जाएगा। सिमिलरली अगर और ये एक दफ़ा तक ये हो सकता है। कोई वॉश टाइम चेंज करना चाहता है तो उसका प्रोसीजर ये होगा कि अगर वो फिर से वॉश का बटन दबाए तो वॉश का बटन दबाने के बाद वो अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकता है। ये 6 to 30 मिनट्स तक चेंज हो सकता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो ये आप इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं वॉश का ऑप्शन। तो ये तो हो गया वॉश का ऑप्शन। इसके अलावा अगर कोई रिंस करना चाहता है तो रिंस का तरीका ये होगा कि वो रिंस का बटन दबाएगा। रिंस का बटन दबाने के बाद वो स्टार्ट का बटन दबा देगा और ये भी वही प्रोसीजर है वॉश का। वो रिंस साइकिल जो है वो ऑटोमेटिकली शुरू हो जाएगी। अगर आप ड्यूरिंग रिंस का बटन, जब वो रिंस साइकिल हो रहा होगा और आप बटन दबाएंगे, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये चेंज हो सकता है 1 से 5 दफ़ा। जो ये जैसे 1 2 3 4 एंड 5, ये 5 दफ़ा आप इसके जो ड्यूरेशन है वो आप उसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब स्पिन साइकिल पे आ जाते हैं। लेट्स से कि अगर कोई सिर्फ स्पिन करना चाहता है तो उसका प्रोसीजर ये होगा कि स्पिन का आप बटन दबाएंगे और आप स्टार्ट दबा देंगे, जैसे जिस तरह हमने वॉश एंड रिंस में किया था। तो ये स्पिन साइकिल शुरू हो जाएगी। स्पिन साइकिलिंग का जो ऑप्शन है ये 4 मिनट तक कंटिन्यूस रहता है। अगर लेट से कि अगर आप ड्यूरिंग जो स्पिनिंग साइकिल है उसमें अगर आप स्पिन का बटन दबाते हैं तो वो फिर आप उसको 1 से 9 मिनट तक चेंज कर सकते हैं। अभी शायद एरर आ रहा है, उसका रीज़न ये है कि अभी कोई कपड़े नहीं है ना ही पानी है, इस वजह से मोस्ट प्रॉब्ली एरर दे रहा है। अब फिर हम आ जाते हैं वॉश एंड रिंस किस तरीके से आप करेंगे। अगर पहले हमने जो 3 आप लोगों को दिखाए थे वो ये था, अगर किसी को सिर्फ वॉश करना हो, किसी को सिर्फ रिंस करना हो, किसी को सिर्फ स्पिन करना हो, ये 3 साइकिल्स अगर किसी को करनी हो तो उसका हमने बताया था। अगर कोई वॉश एंड रिंस का ऑप्शन दोनों एक साथ यूज़ करना चाहता है तो उसका प्रोसीजर भी मैं बता देता हूँ। उसमें वॉश, रिंस और आप स्टार्ट अगर आप कर दें तो ये वॉश एंड रिंस का ऑप्शन स्टार्ट हो जाएगा। वॉश एंड रिंस का जो ऑप्शन है, इसके अंदर जो अमाउंट जो लॉन्ड्री आप डालेंगे वो खुद ही सिस्टम डिटेक्ट करेगा और उसके हिसाब से वॉश एंड रिंस का जो टाइम पीरियड है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा। ये जो वॉश टाइम है वो 6 से 30 मिनट तक डिटर्मिन होता है और जो रिंस साइकिल है वो तकरीबन 1 से 5 टाइम्स का जो इसका साइकिल है वो अपने हिसाब से एडजस्ट करता है इसको। नाउ कमिंग ऑन टू द रिंस एंड स्पिन साइकिल, अगर कोई रिंस और स्पिन एक साथ करना चाहता है तो उसका भी प्रोसीजर यही होगा कि आप
पावर करेंगे, उसको फिर रिंस करेंगे, स्पिन बटन दबाएंगे एंड स्टार्ट कर देंगे, तो ये रिंस एंड स्पिन साइकिल जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। जिस तरह वॉश एंड रिंस का साइकिल है, इसी तरीके से रिंस एंड स्पिन का भी उसी तरीके से ये साइकिल स्टार्ट हो जाएगा। ये भी अपने आप को ऑटोमेटिकली एडजस्ट करता है अकॉर्डिंग टू द लोड ऑफ द लॉन्ड्री। कितनी लॉन्ड्री अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर सकता है। नाउ कमिंग ऑन टू द सिक्स्थ ऑप्शन, जो कि है वॉश रिंस एंड स्पिन। उसमें ये होगा कि आप पावर का बटन दबाएंगे, फिर वॉश दबाएंगे, रिंस दबाएंगे एंड स्पिन दबाएंगे और फिर स्टार्ट कर देंगे। तो जो वॉश रिंस एंड स्पिन का साइकिल है पूरा, वो ख़ुद ही स्टार्ट हो जाएगा और ये अपने हिसाब से ऑटोमेटिकली वॉश रिंस एंड स्पिन अपने हिसाब से ये डिटरमिन करता है कि ये कहाँ पे वॉश हो, कितनी वॉश चाहिए, कितने वॉश साइकिल्स का चाहिए, कितनी रिंस के साइकिल्स चाहिए और कितनी स्पिन साइकिल्स चाहिए, तो ये अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करेगा। दूसरा ऑप्शन जो साइकिल्स हैं सैमसंग की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की जो साइकिल्स हैं, उसमें आपके पास 6 फंक्शंस आ रहे हैं। तो ये भी थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करते जाएं कि इसमें आपके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं और आप कौन सा साइकिल कब आपको यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहले हम आपको बताते चलें, एक इसमें ऑप्शन आ रहा है फज़ी का, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जो जनरल वॉशिंग है बिल्कुल, उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें एक और ऑप्शन है क्विक का। क्विक में बेसिकली जो आपके फ्रीक्वेंटली आपके बहुत ज़्यादा कपड़े जो फ्रीक्वेंटली आप लोग यूज़ करते हैं, लेट्स से टॉवल्स या इस तरह की चीज़ें हैं, तो ये काफ़ी हेल्पफुल, ये एक क्विक का ऑप्शन बड़ा अच्छा है। जो लाइट लॉन्ड्री है या आपकी लेस स्टेन्ड लॉन्ड्री है, इस तरह के आइटम्स के लिए ये क्विक का ऑप्शन बहुत अच्छा है। आपके कपड़े हैं या टी शर्ट्स हैं या टॉवल्स हैं, तो उसके लिए ये क्विक का फ़ीचर बहुत अच्छा है। डेलीकेट्स का जो ऑप्शन है, थर्ड साइकिल जो हमारी डेलीकेट्स की है, वो बेसिकली वॉशेबल स्वेटर्स, कार्डिगन्स और जो डेलीकेट क्लोथ हैं उनके लिए डेलीकेट्स का साइकिल दिया हुआ है। और उसके बाद जीन्स का साइकिल है, जो कि उससे अंदाज़ा हो रहा है कि साइकिल से थोड़ा सा आप ज़रा सी थोरो वॉश चाहते हैं, तो उसके लिए जीन्स का साइकिल है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। और ब्लैंकेट्स का ऑप्शन है। ब्लैंकेट्स के ऑप्शन में नाम से आप लोगों को आइडिया हो रहा होगा कि जो ज़्यादा लॉन्ड्री आपकी, लेट से ब्लैंकेट्स हो गए, बेड कवर शीट्स हो गई, इस तरह की जो आपकी लॉन्ड्री है, वो आप ब्लैंकेट्स का साइकिल आप यूज़ कर सकते हैं। 6 ऑप्शन जो आ रहा है आपके पास, जो कि इको टब क्लीन का ऑप्शन है। बेसिकली ये ऑप्शन इसलिए दिया जाता है कि आपको ये मैनुअली आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी करने की, क्योंकि सैमसंग की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स में ये ऑप्शन दिया हुआ होता है कि वो ख़ुद LED लाइट चेक इन, यहाँ पे ये वाला जो आपके सामने आ रहा होगा एक ये आइकन ब्लिंक करेगा। तो उसका मतलब ये होगा कि नाउ इट इज़ टाइम फॉर यू टू क्लीन द वॉशिंग मशीन। तो तब आप इको टब क्लीन जब आप इसको एक्टिवेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये अपने आप को स्टार्ट करेगा। और जो बेसिकली इसलिए दिया होता है ताकि किसी किस्म की और स्मेल हो या कंटामिनेशन हो किसी किस्म की, वो उसको रिमूव कर देगा। तो ये कुछ साइकिल्स थी। तो आई होप आप लोगों को थोड़ा सा इजी होगा समझने के लिए अब। राइट। दूसरी एक और एक्सेसरी जो आपको सैमसंग की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स के साथ मिलती है, वो ये चीज़ ब्लैक पैनल होता है। इसको रैट प्रोटेक्शन पैनल कहते हैं। ये वॉशिंग मशीन के ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स के नीचे लगती है, जो सैमसंग के साथ आती हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि जो जिस हिसाब से हमारे मुल्क में चूहे हैं, उस हिसाब से ये एक बहुत अच्छी चीज़ है और आपको ये लगानी चाहिए। अक्सर लोग नहीं लगाते, मैंने अक्सर नोट किया है, या कंज्यूमर्स इसको इंस्टॉल नहीं करते, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। स्पेशली अगर आप डर्टी किचन में रखते हैं, वहाँ पे चूहों का बड़ा प्रॉब्लम रहता है, तो वहाँ के लिए ये एक बहुत अच्छा एडिशन है और ये आपको ज़रूर इंस्टॉल करना चाहिए अपनी वॉशिंग मशीन के अंदर। जी, तो ये आज का रिव्यू था। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल लाइक करें और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा, ताकि आपको इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ मिलती रहें। थैंक यू।